तो दोस्तों ये है हमारे 8 दिन के टुन्नू मुन्नू, यानी कि ये बकरी के बच्चे 8 दिन के हो गए हैं। और देखिए अभी अन्य बकरियों के पास भी जाने लगे हैं, क्योंकि अभी इन्होंने सबको जान पहचान लिया है कि हमारी माँ कौन है, कौन हमको मारती है और कौन हमको दूध पिलाती है। सब पहचान लिए हैं और हमें भी पहचान गया है। और देखिए हमारे पास किस तरीक़ा से आ रहा है। और टुन्नू उधर है, मुन्नू हमारे साथ घूम रहा था। तो देखिए टुन्नू इधर अभी इसको भूख लगा है, दूध पीने के चक्कर में है। और इसकी माँ जो है कि वो अभी खाने के चक्कर में पड़ी हुई है। और ये भी देखिए हमें पहचान लिया है, धीरे धीरे पास में आने लगा है। तो दोस्तों वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। चैनल पर नया, चैनल को शेयर करें, सब्सक्राइब करें। नमस्कार।